ये इस टाइम इनकी लेफ़्ट लेग शॉट है। बाहर। मेन चीज़ बात है कि जो मैं पेन लेके आया था, मुझे अभी जब मैं उठा हूँ तो मुझे बिल्कुल फील नहीं हुआ कि मुझे पेन हुई है। जब मैं बिस्तर से अपने करवट बदलते वक्त या उठते वक्त तो मुझे पेन फील होती है। अभी जब सलमान ने कहा फ़ौरन उठें या करवट लें, मुझे कसम से बिल्कुल फील नहीं हुआ। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज सलमान फिरोज, आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड अ कायरोप्रैक्टर। आज की इस वीडियो में हम आपको एडजस्टमेंट दिखाने वाले हैं अली भट्ट साहब की। ये प्रोफेशनल एक जूडो प्लेयर और पाकिस्तान वापडा को रिप्रेजेंट करते हैं। तो अली साहब, आप कौन कौन सी अचीवमेंट्स हैं आपकी? शुक्र है, फिर अल्लाह पाक ने कॉलेज, इंटर कॉलेज, यूनिवर्सिटी, फिर पंजाब लेवल पे, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान लेवल पे मैंने एक गोल्ड मेडल हासिल किया है। नेशनल चैंपियन है जी, माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। चलें जी, आपको जी एडजस्ट करते हैं, उल्टा लेटेंगे जी। अल्लाह, थोड़ा सा आगे, बस। अच्छा जी, आपकी जी ये वाली लेग शॉट है, अगर आप इसे पास आके दिखाएं, ऐसे ऊपर से दिखाओ। ये इस टाइम इनकी लेफ़्ट लेग शॉट है। ठीक है जी। कंधे बिल्कुल रिलैक्स्ड, शोल्डर ढीले, भी ढीला, लंबा सांस बाहर करके, फिर से, फिर से, सीधा लेटेंगे। सर उठाइएगा नीचे, हाथ दोनों पेट पे रखिएगा। कहाँ तक खिंचा हुआ है? कमर तक। हाँ, देखो। बिल्कुल रिलैक्स्ड, बिल्कुल ढीला, बिल्कुल ढीला। फोल्ड,
मैक्सिमम पावर से आपस में जोड़ेंगे दोनों घुटने, जोड़ें ताकत से, फिर मैक्सिमम पावर से आप नीचे हो जाएंगे और मेरी तरफ करवट ले लेंगे, नीचे वाली साइड यानी ऐसे खिसक के नीचे हो जाए। हाँ जी, अब मेरी तरफ करवट लेकर लेते हैं। ये ऐसे है, कमर बिल्कुल लंबा, सांस बाहर, ठीक है। उस तरफ करवट लेंगे, ये मजबूती से पकड़ें, घुट अपना ऐसे, लंबा सांस बाहर, ठीक है जनाब। बैठेंगे ज़रा आराम से, कोनी सीधी, एल्बो स्ट्रेट, ऊपर ऊपर ऊपर, कोनी सीधी, दूसरी तरफ ढीला, तरफ नीचे नीचे, बिल्कुल रिलैक्स, बिल्कुल। जी जनाब, मुझे खून हो गया जवान हुए हैं कि नहीं हुए? मुझे जब कमर पे मेन का जब कमर पे एडजस्टमेंट जो की है ना सलमान भाई ने, तो उतने में जाके ना फीलिंग हो गई है कि लो भाई, मुझे लगा कि मैं बिल्कुल रिलैक्स अल्हम्दुलिल्लाह हो गया हूँ। कुछ हिल गया? हिल गया वापिस, समझिएगा मैं कायम हो गया कि हाँ। जिस्म की जो बॉडी की रिलैक्सेशन थी, घूमना फिरना लचक सब बहाल हो गई, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सर। ये कोशिश किया करें महीने में 2 दफ़ा ये सेशन करवा लिया करें, इंशाल्लाह सर, क्योंकि इससे फिटनेस वगैरह ना बैलेंस, जिस तरह हर मोटरसाइकिल की ट्यूनिंग है। मेन चीज़ बात है कि जो मैं पेन लेके आया था, मुझे अभी जब मैं उठा हूँ तो मुझे बिल्कुल फील नहीं हुआ कि मुझे पेन हुई है। जब मैं बिस्तर से अपने करवट बदलते वक्त उठते वक्त तो मुझे पेन फील होती है। अभी जब सलमान ने कहा फ़ौरन उठे या करवट लें, मुझे कसम से बिल्कुल फील नहीं हुआ। थैंक यू सो मच। वाह, ठीक हो गया जनाब, आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होती है दोबारा।